तो अपने लिए ए बोलना सीखना है। जब ए बोलते हैं अपन, जो लिखते हैं उसका कुछ ना कुछ साउंड लिखा है ना हमने। साउंड का मतलब होता है आप उसको बोलते कैसे हो। साउंड मतलब आवाज निकलती ना। जो पहला अक्षर अपना ए है, उस ए को ए नहीं बोलना है आपको। ध्यान से ए, जब ए बोलोगे आप तो आपकी आवाज कहाँ से निकलेगी? जीभ के पीछे वाले हिस्से से। ए बोलो ए। आज हम ए के कुछ साउंड सीखते हैं। तो पहला अपन सीख रहे हैं ए। क्या सीख रहे हैं? ए। आप देखो सी से कौन सा अक्षर बनता है? क्या बनता है ना सी से। और ए को क्या बोल रहे हैं? एन से क्या बनता है? ना। तो क्या हो गया? कैन। बी बैग। क्या? कैन। डे। मैन। कैट। बैग। मैन। कैट। के साथ क्या आई हो? आई। तो आप उसको क्या बोलोगे? ए। पी